I begin in the name of God, most gracious, most merciful, master of the day of judgment. All praise belongs to him, and all of us have to return to him. I am very grateful that we have the galaxy today of Dr. S.Y. Qureshi Sahab, former Chief Election Commissioner of India, and Dr. Noor Mohammad Sahab, ex-Deputy Election Commissioner, and Mr. Wasimul Haq, who is the Director of Delimitation Academy, and of course, our evergreen Irfan Beg Sahab, who is Secretary General of the CAR Foundation of India. And I'm also grateful to a whole lot of people who are attending from across the nation. So, ladies and gentlemen, this delimitation is also known in Hindi as Pariseeman and in Urdu as Hadbandi. So it is the cornerstone of democracy. Jamhuriyat ki buniyad ka patthar hai, loktantra ki aadhar shila hai. What it amounts to, it's actually dividing a municipal territory into electoral wards. It's not only municipal, at different levels hai, lekin ye ki I am concentrating here on the local body, particularly the urban local bodies. So I am using that terminology. So the purpose is in order to balance the population among the electoral wards. The process takes place every 10 years as per published figures of the census. Is a janagarna hoti hai har 10 saal ke upar uski roshni mein jahan jahan zarurat hoti hai ye kaam kar diya jata hai. जनगणना के अनुसार यदि आवश्यक हो तो वार्डों या चुनाव क्षेत्रों की सीमाएं परिवर्तित कर दी जाती हैं। मर्दुमशुमारी की रोशनी में अगर जरूरत हो तो वार्डों और इंतखाबी हलकों के हुदूद तब्दील कर दिए जाते हैं। बाउंड्रीज ऑफ वार्ड्स एंड कॉन्स्टिट्यूएंसीज आर मॉडिफाइड इफ रिक्वायर्ड टू टेक इनटू अकाउंट द चेंजेस इन पॉपुलेशन एज पर सेंसस। सेंसस की फिगर्स जब पब्लिश हो जाती हैं तो उसकी रोशनी में ये काम किया जाना स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट है. What are the benefits of delimitation? परिसीमन के लाभ क्या हैं, फायदे क्या हैं बंदी के? एक तो ये जो इमीडिएटली माइंड में आता है वो ये है कि प्रमोट्स सिटीजन्स पार्टिसिपेशन. नागरिकों की सहभागिता को बढ़ावा मिलता है, शहरियों के हिस्सेदारी को फरोग मिलता है. देन दूसरी बात ये कि इट एंश्योर्स सिटीजन्स फेयर एंड बैलेंस्ड रिप्रेजेंटेशन. नागरिकों को न्यायोचित प्रतिनिधित्व मिलता है, शहरियों को जायज वह मुतवाजिन बैलेंस्ड नुमाइंदगी मिलती है. और उसके अलावा ये कि कॉरपोरेटर या काउंसलर को आसानी होती है कि वो अपने वार्ड के लोगों को भली भांति अच्छी तरह से जान सके. इट द डिलिमिटेशन अलाउज द काउंसलर टू डेवलप बेटर नॉलेज ऑफ फेलो सिटीजन्स विद इन द वार्ड. ऑल्सो सिटीजन्स आर बेटर एबल टू आइडेंटिफाई देमसेल्व्स विद देयर representative. Now, friends, there are two levels of delimitation in our country: macro delimitation and micro delimitation. That is my bifurcation. So, macro delimitation. Under macro delimitation, I include Lok Sabha and assemblies. But many of you would be knowing that the changes in delimitation of the boundaries of the constituencies of Lok Sabha and assemblies have been frozen till the census, which happens after 2026. So after 2026, the first census will be held in 2031. So till the census of 2031, the boundaries of the constituencies of Lok Sabha and assemblies have been frozen by constitutional amendment. And then the other category is micro delimitation, on which I am concentrating today before all of you, and that is happening continuously. अब ये इसमें क्या होता है, इसमें local bodies हैं, urban and rural. उसके लिए हिंदी में एक बड़ी अच्छी terminology बनाई गई है, स्थानीय निकाय. लेकिन ये terminology और English या उर्दू में नहीं है, लेकिन बहरहाल इसके अंदर municipal board, municipal corporation, टाउन कमिटीज, जिला परिषद, पंचायत, ग्राम सभा वगैरह, इस तरह की रूरल और अर्बन बॉडी सारी इंक्लूडेड हैं. डीलिमिटेशन फ्रेंड्स हैज टू बी डन एज पर लॉज एंड रूल्स. ये समझ लें, ये ऐसा नहीं है कि खुली छूट है, जो चाहे जैसे चाहे कर दें. उसके लिए हर जगह ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन है, फिर उसके बाद कुछ एक्ट्स हैं पार्लियामेंट के, कुछ रेगुलेशंस हैं,
और उसके बाद हर स्टेट अपने रूल्स बनाता है वगैरह वगैरह, तो वो पूरा एक बॉडी है रूल्स एंड रेगुलेशंस की। ये आपको जानकर के शायद ताज्जुब होगा दैट द नंबर ऑफ लोकल बॉडीज इन इंडिया एज पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वेबसाइट इज 283,530। रूरल और अर्बन बॉडीज जो हैं ये इन्हीं की तादाद सिर्फ 283,530 है। अब आप सोच लीजिए रियल डेमोक्रेसी लाइज देयर ओनली। एंड द नंबर ऑफ वार्ड्स एवरेज अगर लगा दें 20 वार्ड भी अगर हम मान लें एक बॉडी में तो 50 लाख के ऊपर फिगर आती है नंबर ऑफ वार्ड्स की जो कि पूरे इंडिया में है और उनमें डिलिमिटेशन मुस्तकिल चेंजेस हर 10 साल पे होते रहते हैं। हम आप बात कर रहे हैं इस पर भी डिफरेंट स्टेट्स में चेंजेस हो रहे हैं डिलिमिटेशन के। एंड इट इज अ ड्यूटी ऑफ द एनलाइटेंड सिविल सोसाइटी दैट इट शुड कीप एन आई ऑन द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दीज लॉज एंड रूल्स। ये कानून और ये रूल्स क्या हैं इनको समझ करके उसका इम्प्लीमेंटेशन सही हो रहा है उसके ऊपर नजर रखना ये बड़ा जरूरी है। Why can't a leopard hide? Because he is always spotted. This is a joke है लेकिन यहाँ हमारे जो हम गुफ्तगू इस वक्त कर रहे हैं उसके ऊपर पूरा बैठ रहा है। आप और करिएगा इसको कि हमारा आपका काम है स्पॉट कर लेना लेपर्ड को। सो द सिविल सोसाइटी शुड नो द लॉज एंड द रूल्स। आई एंड यू आर द सिविल सोसाइटी वी शुड नो द लॉज एंड रूल्स। लेट अस हैव सम आइडिया ऑफ द रूल्स। उसके लिए क्या करना है अगर आप ज़कात फाउंडेशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर जाएंगे zakatindia.org होम पेज के ऊपर ही टॉप पे ही अल्फाबेटिकल ऑर्डर में सारे प्रोजेक्ट्स लिस्टेड हैं तो उसमें डी में आप देखेंगे डिलिमिटेशन को क्लिक करेंगे वहाँ आपको ये मिलेगा डिलिमिटेशन बहुत सी चीज़ें मिलेंगी। डिलिमिटेशन ऑफ म्यूनिसिपल वार्ड्स इन इंडिया सजेस्टेड रीडिंग्स। यहाँ पर जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये सिर्फ 7 आइटम्स हैं लेकिन वहाँ करीब 50 आइटम्स हैं हर स्टेट के रूल्स उसको आप क्लिक करें एंड यू कैन रूल अपने स्टेट का रूल आप वहाँ क्लिक करिए यू कैन रीड। और वैसे भी आपको खुद भी रिसर्च करनी चाहिए मेरे नज़दीक लेकिन बहरहाल हमने इसको फैसिलिटेट करने की कुछ कोशिश की है आपके लिए। हाउ इट वर्क्स ये होता कैसे है इसके बारे में भी थोड़ा सा लिमिटेड टाइम है लेकिन थोड़ा सा हम गौर कर लेते हैं। समझिए कि जो लोकल बॉडीज मैंने आपको अभी बताई हैं वो एक पिज्ज़ा है उसको एक पिज्ज़ा मान लीजिए ओके। तो जो पिज्ज़ा के स्लाइसेस होते हैं वो म्यूनिसिपल वार्ड्स का डिलिमिटेशन समझ लीजिए होता है। वो एक आइडिया आपको देने के लिए कह रहा हूँ। अब हमारी आपकी ड्यूटी क्या है हमारी आपकी ड्यूटी ये है कि रूल्स के हिसाब से जिस तरह खूबसूरती से कटे हुए यहाँ स्लाइसेस आपको दिख रहे हैं पिज्ज़ा के इसी तरह से म्यूनिसिपल वार्ड्स का भी डिलिमिटेशन होना चाहिए ना कि इस तरह से अनइवन स्लाइसिंग नहीं होनी चाहिए रूल्स के खिलाफ। रूल्स बड़े अच्छे बड़े उम्दा खूब समझे हुए बहुत अच्छे रूल्स हैं लेकिन ये कि रूल्स की खिलाफ वर्जी खूब खूब होती है खूब होती तो उसमें उसकी क्यों होती है वो इस वजह से होती है कि हम और आप इसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं तो इसीलिए हमने आपको आज तकलीफ दी है कि अगर इसके अंदर थोड़ा इंटरेस्ट लेने लगेंगे तो इट विल बी ए बिग नेशनल सर्विस। और ये जो पिज्जा कटर होता है ये डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट होता है हु इज ऑल्सो द डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर और वो जाहिर है उसके अंडर में पूरा दफ्तर होता है वो लोग अपना काम करते हैं और डीएम जो है वो फिर डिलिमिटेशन करके और उसको बना करके ड्राफ्ट उसका वो स्टेट गवर्नमेंट को भेजता है वहाँ से वो अप्रूव हो करके आता है तो उस हिसाब से इम्प्लीमेंट हो जाता है। बीच में एक नोटिफिकेशन भी दिया जाता है लेकिन यूजुअली क्या होता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब के दफ्तर में वो नोटिस बोर्ड के लग जाता है और ज़्यादा लोगों को पता नहीं चलता है लेकिन अगर पता भी हो तो दिलचस्पी नहीं होती है। तो आपकी दिलचस्पी पैदा करने के लिए हमने आज कोशिश की आपको तकलीफ दी है ताकि थोड़ा सा ये बहुत अहम है बहुत। अब क्यों अहम है क्योंकि आर्टिकल 51A में फंडामेंटल ड्यूटीज में लिखा हुआ है कि वन ऑफ द ड्यूटीज ऑफ एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया इज टू डेवलप द साइंटिफिक टेम्पर ह्यूमनिज्म एंड द स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी एंड रिफॉर्म। तो ये स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी एंड रिफॉर्म जो है ना इसमें ये बहुत बड़ा हिस्सा इस चीज़ का है कि हम ये और करें कि जो हमारे जो स्टेट एक्टर्स हैं
वो जिनको ये काम दिया गया है और लॉस को इम्प्लीमेंट करने का, रूल्स को इम्प्लीमेंट करने का, तो वो कायदे से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो ये जो मैंने आपको अभी आर्टिकल बताया, इसकी हिंदी में मैंने ट्रांसलेशन नोट कर लिया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट से ही। वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानाजनक तथा सुधार की भावना का विकास करना, ये ड्यूटी है। और उर्दू में भी उसी में से लिया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट से। दानिशवराना रवैये से काम लेकर इंसान दोस्ती और तहकीकी व इस्लाही शऊर को फरोग देना, ये फंडामेंटल ड्यूटी है हम में से हर एक की कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से। उसके तहत हम आपको आज जहमत दे रहे हैं। और यू विल बी वेरी हैप्पी टू नो कि जैसा अभी डॉक्टर एस वाई कुरैशी साहब जिक्र भी कर रहे थे, हम ज़कात फाउंडेशन बहुत दिनों से ये काम कर रहे हैं। दो तरह का कर रहे हैं, एक तो रिसर्च, वो कंप्लीट है, वो काम कर रहे हैं डॉक्टर राशिद अंसारी साहब और हमारे वसीम सागर साहब, ये लोग लगे हुए हैं इसके अंदर बहुत सालों से। तो वो तो एक रिसर्च का काम है, लेकिन उसके अलावा इंडिविजुअल बॉडीज जो हैं, कॉरपोरेशन हैं, म्यूनिसिपल कमिटीज हैं वगैरह वगैरह, और इवन जो MLA और MP की सीट्स हैं, इसमें रुकावट तो है, लेकिन ये कि बीच बीच में मौके ऐसे आ जाते हैं जहां पर इंटरवीन करना पड़ता है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन अगर एक नोटिफिकेशन इशू कर रहा है और टाइम दे रहा है तो उसको समझ करके और उसका अगर ज़रूरत हो इंटरवीन करना जो है वो हर समझदार शहरी का काम है, तो वो हम करते रहे हैं। एंड थैंकफुली वी हैव बीन लिसन्ड टू एंड हैव बीन हेल्प्ड बाय एट एवरी लेवल बाय द डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर्स, द स्टेट इलेक्शन कमिश्नर्स, द इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया, the high courts and the honorable supreme court, हर लेवल के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस काम में अब तक सक्सेस मिली है। What is the opposite of ironing? Wrinkles, यानी कि कपड़े के ऊपर, अपनी शर्ट के ऊपर अगर आप इस्त्री नहीं करेंगे, प्रेस नहीं करेंगे, तो उसमें शिकने पड़ी भी होंगी और वो भद्दा लगेगा। बहुत सिंपल सी बात है सोचने समझने की। तो जब ये यूपी का वो हो रहा था बाइफर्केशन इनटू उत्तराखंड, तो उस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक नोटिफिकेशन जारी किया, उसमें बहुत सी चीज़ें लिखी थी कि हम ये करने जा रहे हैं। उसमें एक ये भी था कि सहारनपुर को रिजर्व करने जा रहे हैं फॉर शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब, शेड्यूल कास्ट। तो फिर वो सब रूल के खिलाफ पड़ रहा था, तो हमने फौरन इंटरवीन किया ज़कात फाउंडेशन ऑफ इंडिया ने, और हमारी ही वजह से उस वक्त जो पूरा इलेक्शन कमीशन था इंक्लूडिंग द CEC, दे वेंट एंड कैंप्ड इन सहारनपुर। वहाँ हमारे तरफ से भी सब कार्रवाई हुई और बहस हुई और डॉक्यूमेंटेशन सबमिट किया गया वगैरह वगैरह। और उसके बाद फिर उन्होंने ऑर्डर पास किया इलेक्शन कमीशन ने कि हाँ, ये ज़कात फाउंडेशन ऑफ इंडिया के बात सही है, और हम सहारनपुर को करने जा रहे थे रिजर्व, लेकिन उन्होंने नहीं किया। और जो हमने उनको अल्टरनेट जगहें बताई थी कि इन इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में से कोई एक आप रिजर्व कर सकते हैं, क्योंकि वो सब रूल्स में फॉलो कर रहे हैं। रूल्स क्या है, मैं अभी थोड़ा सा उस पर आऊँगा आपको। उसी तरह से ग्रेटर बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को मराठी में बृहद मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कहते हैं, तो वहाँ भी काफ़ी बड़ी तादाद में जो वार्ड्स हैं उनकी बाउंड्रीज को हमने उनसे ये सिर्फ इतना कहा, हम तो सिर्फ इतना कहते हैं कि साहब आपके जो रूल्स हैं फला फला रूल वायलेट हो रहा है, तो वो उसको फिर काफ़ी हद तक मोर देन 50% वो हमारी बात मान ली जाती है। अब तक ऐसे ही हुआ है, तो ये हम आपको सिर्फ रिसर्च नहीं कर रहे, तजुर्बा भी करके प्रैक्टिकल ग्राउंड लेवल के ऊपर काम कर चुके, तब हमने सोचा कि आपको ज़रा जहमत दी जाए। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली, वहाँ भी बहुत बड़ी तादाद में 2017 का जो इलेक्शन हुआ था उससे एक साल पहले हमने कोई 10 पेज का एक नोटिस सर्व कर दिया था स्टेट दिल्ली स्टेट इलेक्शन कमिश्नर पे, और वो फिर बहुत बार सुनवाई हुई और हमारे वसीम सागर साहब वहाँ गए और जवाब दिया गया वगैरह वगैरह। और उसके बाद फिर उन्होंने नतीजे के तौर के ऊपर हमने जो उनसे कहा था कि आप ये चेंज करिए, ये करिए, ये करिए, उसमें से आपको जानकर खुशी होगी 67% बात उन्होंने हमारी मान ली। तो अभी यही मैं आपसे अभी अर्ज कर रहा था कि इसके अंदर बड़ा स्कोप है, थोड़ी सी तवज्जो देने की बात है, और जाहिर है उसकी वजह से सिटीजन्स का बड़ा फायदा हुआ। औरंगाबाद में भी ये पोजीशन है, वहाँ पर तो उन्होंने हमारी नहीं मानी थी स्टेट लेवल तक,
और फिर हम उसके बाद हाई कोर्ट में गए, वहां भी नहीं मानी, फिर हम सुप्रीम कोर्ट में चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिया और उन्होंने कहा हाँ इसमें प्राइमा फेसिए केस लगता है, और उन्होंने दे पुट द इलेक्शन ऑन होल्ड। तो इसमें थोड़ा सा दिलचस्पी लेना बड़ा जरूरी है, और आपको जानते ही खुशी होगी कि आज तक कोई भी अटेम्प्ट, कोई कोशिश हमारी ऐसी नहीं हुई जिसमें हमें जीरो रिजल्ट मिला हो, कोई कोशिश ऐसी नहीं हुई फॉर गेटिंग द डिलिमिटेशन चेंज सिंपली बिकॉज देयर वाज वायलेशन ऑफ रूल्स। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, जो हमारा सैक्रेड कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है उसमें भी आर्टिकल 243 T की तरफ मैं आपकी अटेंशन दिलवा रहा हूँ, उसको मैं यहाँ रिप्रोड्यूस भी कर रहा हूँ आपके लिए। दैट्स द सीट्स फॉर शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब। देखिए हम सब लोग पूरी अच्छी तरह जानते हैं और मानते हैं कि शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब के लिए रिजर्वेशन होना चाहिए, बिल्कुल 100% होना चाहिए, उनको उनका हिस्सा मिलना चाहिए, वो मिल भी रहा। लेकिन उसके भी रूल्स हैं कि कौन सी सीटें रिजर्व होंगी, किस तरह होंगी। उसके ताल्लुक से मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में ही लिखा हुआ है 243 T में दैट सीट्स में बी अलॉटेड बाय रोटेशन। ये मैंने इसीलिए सुर्खी दे दी है यहाँ पर, बाय रोटेशन टू डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंसीज इन ए म्यूनिसिपैलिटी। और पंचायत के लिए इसका जो करस्पॉन्डिंग प्रोविजन है वो 243 D में भी है, आप तवज्जो करके उसको पढ़ लेंगे बाद में इंशाल्लाह, लेकिन अभी हम फिलहाल बात कर रहे हैं 243 T की। अच्छा, लेकिन ये जो है कि रोटेशन होना चाहिए, ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में तो ये लिखा हुआ है राइट टू इक्वालिटी। अब राइट टू इक्वालिटी अगर है तो मैं थोड़ी जाकर के ये कह सकता हूँ अंबानी साहब से कि भाई आधा आधी दौलत आप मुझे दे दीजिए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है राइट टू इक्वालिटी। उसके लिए रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उसके तहत कानून बनाए जाते हैं डिफरेंट लेवल्स के ऊपर, पार्लियामेंट है, असेंबली कानून बनाती, उन सब की रोशनी में इंप्लीमेंट होता है कॉन्स्टिट्यूशन। उसी तरह से अगर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में ये लिखा हुआ है कि बाय रोटेशन जो है वो सब वार्डों में करना चाहिए, सब वार्ड तो लिखा नहीं, लिखा है बाय रोटेशन इन डिफरेंट वार्ड्स, तो उसको इम्प्लीमेंट कैसे होगा, दैट इज नो ब्लैंकेट पावर but it is bound by laws, rules, regulations, rationale and judicial interpretation. ये एक ongoing continuous process है, और ये हम आप सब जानते हैं कि reservation is given to deprive scheduled castes and scheduled tribes people, आदमियों को reservation मिला है, not to hollow spaces. अगर किसी constituency में, किसी ward में scheduled caste है ही नहीं तो उसको आप कैसे रिजर्व कर सकते हैं, वो तो कॉन्स्टिट्यूशन के स्पिरिट के खिलाफ हुआ है ना। तो ये बड़ा, ये सब बारीक नुक्ते हैं, बड़ा गौर करने की जरूरत है। दूसरी चीज जो यहाँ पर इसी वक्त सबसे अहम रखती है चीज, जो कि आपको जान लेनी चाहिए, मैं क्विकली आपके नोटिस में ले आता हूँ, वो है डिलिमिटेशन एक्ट। डिलिमिटेशन एक्ट का सेक्शन 9(1)(c) है, वो बताता है कि कौन सी सीटें रिजर्व की जाएंगी। अब उसकी ये जो लैंग्वेज है वर्ड बाय वर्ड, वो आपको मैं यहाँ पढ़ के सुना देता हूँ। द कॉन्स्टिट्यूएंसीज इन विच सीट्स आर रिजर्व फॉर शेड्यूल कास्ट शैल बी लोकेटेड इन दोज एरियाज वेयर द प्रोपोर्शन ऑफ शेड्यूल कास्ट पॉपुलेशन टू द टोटल इज कंपैरेटिवली लार्ज। जहाँ शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन इज कंपैरेटिवली लार्ज, परसेंटेज वाइज उनकी कंपैरेटिवली लार्ज है, वो सीटें रिजर्व की जाएंगी। ये डिलिमिटेशन एक्ट सेक्शन 9(1)(c) का रिक्वायरमेंट है। अब देखिए मैं आपको अपनी बात एक्सप्लेन करने के लिए ये दो साइजेस के दो फूल दिखा रहा हूँ, से फूल वही हैं लेकिन साइज दो अलग अलग हैं। अब ये दो साइज, ये दो फूल हैं दो साइजेस के, इसमें से मैं आपसे पूछूं कि कंपैरेटिवली लार्ज कौन सा है, तो कोई रॉकेट साइंस नहीं, सबको पता है, हर आदमी बच्चा बच्चा बता देगा कि फलां जो है तो राइट ये है आपका बड़ा वाला, ये छोटा है, तो यह कंपैरेटिवली लार्ज हुआ। अब तीन कॉन्स्टिट्यूएंसीज को अगर देखा जाए या तीन इलेक्टोरल वार्ड्स को, म्यूनिसिपल वार्ड्स को देखा जाए, उसमें भी तय हो सकता है कंपैरेटिवली लार्ज कौन है, तो ये कंपैरेटिवली लार्ज है। चार में देखा जाए तो पता चलेगा कि कंपैरेटिवली लार्ज है ना। उसी तरह से अगर आप बढ़ते जाएं और मान लीजिए कि करीब 30 वार्ड्स जो हैं उनके अंदर अगर आप देख रहे हैं, तो इस बेसिस के ऊपर कि वहाँ शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन की
परसेंटेज एज कंपेयर टू द होल स्टेट कितनी है, तो आपको ये एक आइडिया मिलता है और इससे बिल्कुल तय हो जाता है कि ये जो ए बी सी और डी हैं इन्हीं में रोटेशन होना चाहिए। ये ब्लैंकेट नहीं है पावर कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ से कि 30 के 30, बल्कि जो ब्लैंक स्पेसेस है जहाँ एको शेड्यूल कास्ट का आदमी नहीं उसको कैसे रिजर्व कर देंगे, क्योंकि जो रिजर्वेशन का बेनिफिट दिया जा रहा है वो पॉपुलेशन को, शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन को, आदमियों को दिया जा रहा है, ब्लैंक स्पेस को नहीं दिया जा रहा है। इसमें तो कोई बात है ही नहीं ऐसी। लेकिन ये कि आपको बयान के ये ताज्जुब होगा कि जब हमने ये काम शुरू किया हम सोचे थे थोड़ा बहुत अपना काम होगा कर देंगे, लेकिन उसके ऊपर ये बड़ा मशहूर शेर है उर्दू का मुसफ़ी का कि मुसफ़ी हम तो ये समझे थे कि होगा कोई जख्म, तेरे दिल में तो बहुत काम रफू कर निकला। आई वॉज एक्सपेक्टिंग, आई मीन्स वी हु आर वर्किंग इन द फाउंडेशन ऑफ इंडिया इन द फील्ड ऑफ delimitation, I was expecting to repair a minor wound, but this heart needs major patchwork. So, बहुत काम चाहिए, मुस्तकिल चाहिए, continuous होते रहना चाहिए और हो नहीं रहा है क्योंकि दिलचस्पी नहीं ली जा रही है। ये जो मैंने अभी आपको आर्टिकल 91C सुनाया था, इसको आप, मैं तो आपको खाली पूरा नहीं पढ़ूंगा यहाँ पर, वो मेन चीज मैंने आपको पढ़ के सुना दी, लेकिन उसको थोड़ा सा आप गूगल करना है और आप इसको अपने इस पे होम इस पेज की स्क्रीन पे ले आए अपने फ़ोन के, अपने आईपैड के, अपने लैपटॉप के, और इसको खूब अच्छी तरह से जहन नशीन कर लें। देन पता ये चलता है दैट द ईयर मार्किंग ऑफ इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज एंड वार्ड्स बोथ फॉर शेड्यूल कास्ट्स नीड्स करेक्टिव मेजर्स, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और ये चीज़ बहुत पहले मैंने ऑनरेबल श्री नरेंद्र मोदी जी के सामने भी पेश की थी और उन्होंने सुन करके कहा भी था कि हाँ और करने की ज़रूरत है। तो वो ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है और इसके ऊपर तवज्जो देना बड़ा ज़रूरी है। अभी जो डॉक्टर एस वाई कुरैशी साहब रिसर्च की बात कर रहे थे, वो इससे कर रहे थे कि मैंने उनसे थोड़ा जिक्र किया था पिछले हफ्ते टेलीफोन पर, जूम पर मीटिंग करके बहुत तफसील थोड़ी बताई थी। तो हमारा ये डेटा वाटा तैयार है और लेकिन ये कि उसका हम इस्तेमाल इंशाल्लाह करेंगे, लेकिन आप, आपका काम उसमें नहीं है, वो तो काम हो चुका। आपका काम जो है वो थोड़ा सा ये गौर करने की बात है। वेल वी विल गो बैक टू, हम अभी बात कर रहे थे कि कोई स्टेट है, कोई भी स्टेट ले लीजिए, उड़ीसा ले लीजिए, है ना, कोई भी स्टेट ले लीजिए, उसके अंदर आप देखेंगे शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन जगह जगह डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिफरेंट शेड्स में स्प्रेड की हुई है। अब ये जो यहाँ पर आपको रंग दिखाए जा रहे हैं इसके अंदर, इसमें जो सबसे ज़्यादा गहरा लाल है उसमें बहुत ज़बरदस्त ज़्यादा पॉपुलेशन है शेड्यूल कास्ट की परसेंटेज की। जिस तरह से रंग कम होता चला जा रहा है उसी हिसाब से बहुत कम है, और जहाँ जो सफ़ेदी है वहाँ पर ना के बराबर है या ज़ीरो है। ये स्प्रेड ओवर है कॉन्स्टिट्यूएंसीज का एक गिवन स्टेट के अंदर। तो ये जो डिफरेंट शेड्स मैंने आपको रंग दिखाए थे, इसको मोटा मोटा हम अगर मान लें कि ए कॉन्स्टिट्यूएंसीज वो हैं जहाँ 30% या उससे ज़्यादा पॉपुलेशन शेड्यूल कास्ट की है, बी वो हैं जहाँ 20 से 30 के बीच में है, सी वो हैं जो 10 और 20 के बीच में है, डी वो हैं जो 5 और 10 के बीच में है, और ई वो हैं जहाँ 5% से भी कम है शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन। अब कानून क्या कहता है, कंपेरेटिवली लार्ज, तो रिजर्वेशन शुड हैपन इन ए, ए में रिजर्वेशन होना चाहिए 30% या उससे ज्यादा जहां पर पॉपुलेशन है अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट ऑफ द डिलिमिटेशन एक्ट। जो ए कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, ए वार्ड्स हैं, वो रिजर्व किए जाने चाहिए। एंड इट कैन रोटेट एट द मोस्ट, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है रोटेट भी हो सकते हैं, एट द मोस्ट इट कैन रोटेट टू बी और सी, रेयरली इट कैन रोटेट टू डी, बट रोटेशन और रिजर्वेशन शुड नॉट हैपन इन ई, जो 5% या उससे भी कम है। लेकिन ग्राउंड लेवल के ऊपर क्या हो रहा है, ये मैं आपको इत्तला दे रहा हूँ, ये मैं कोई अंदाजा नहीं लगा रहा हूँ, ये सारा काम हम कर रहे हैं 10 साल से, उसकी बेसिस के ऊपर मैं आपको ये कर रहा हूँ, बस अर्ज कर रहा हूँ दैट फॉर रिजर्वेशन ए इज बींग इग्नोर्ड। ये शेड्यूल कास्ट के लोग आके मुझसे बता रहे हैं, हमारे
the Gas Foundation of India के दफ्तर में, एंड इट इज वाइडली हैपनिंग इन ई, जहां पर 5% या उससे कम परसेंटेज शेड्यूल कास्ट की है वहां रिजर्वेशन हो रहा है। ये बड़ा अलमिया है, इसको तवज्जो देने की बड़ी जरूरत है। ये मैं आपको एक वैसी विजुअल इफेक्ट देने के लिए बता रहा हूँ, ये फुल्ली स्टडीड पूरा डेटा किसी एक उसका है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का। इसको आप अगर गौर करेंगे तो जरा देखिए तो हो क्या रहा है इसके अंदर, कि जो ऊपर टॉप पे वार्ड्स है ना उसमें मैक्सिमम परसेंटेज है शेड्यूल कास्ट में। ये तीन इलेक्शंस पिछले पंद्रह साल में तीन इलेक्शंस हुए हर 5 साल के ऊपर, तो जो ऊपर टॉप है, टॉप करीब 10-12% वो वार्ड्स हैं जहां पर मैक्सिमम परसेंटेज शेड्यूल कास्ट, वो आज तक रिजर्व भी नहीं हुए। आखिर में देखिएगा जो पीला रंग दिख रहा है आपको नीचे को बॉटम में, जहां मिनिमम परसेंटेज शेड्यूल कास्ट की है वो रिजर्व किए जाते हैं। दिस इज द रियलिटी, ग्राउंड रियलिटी। और ये इस वजह से हो रहा है कि हम और आप जो कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है हमारी, जिसका अभी मैंने आपसे जिक्र किया था, वो नहीं कर रहे। अब आप देखिए, ये मामला हमने टेकअप किया एक मैटर में, तो गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ने जो एफिडेविट लगाया सुप्रीम कोर्ट में, आप सोचिए, जो मैं आपको वर्ड बाई वर्ड उसी में से फोटो खींच करके दिखा रहा हूँ, गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र क्या कह रही है कि The contention, that is the Gas Foundation of India, the contention is based on wrong assumption that in wards reserved for scheduled castes or scheduled tribes, voters should be predominantly scheduled castes or scheduled tribes. ये कह रहे हैं कि ये wrong presumption है कि जहाँ predominant हो scheduled caste, scheduled tribe, वही reserve किया जा सकता है. This is glaring contradiction of the Delimitation Act. डीलिमिटेशन एक्ट 91C जो है वो अभी मैंने आपको पढ़ के सुना दिया, कंपैरेटिवली लार्ज जहां होगा वहां शेड्यूल्ड कास्ट के लिए, लेकिन शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए तो क्लियरली लिखा है जहां लार्जेस्ट कंसेंट्रेशन होगा वही रिजर्व किए जाएंगे, और गवर्नमेंट लिख करके सुप्रीम कोर्ट को दे रही है कि दिस इज रॉन्ग रिजम्पशन, विच मीन्स दैट दे आर सेइंग कॉन्स्टिट्यूशन इज रॉन्ग, डीलिमिटेशन एक्ट इज रॉन्ग, वगैरह वगैरह। लेकिन ये सब क्यों हो रहा है, होता चला आ रहा है, अगर हमने तवज्जो नहीं दी होती तो, या हमारे जैसे और भी कुछ लोगों ने तवज्जो दी है तो वो तो ये बात खुल करके इवन सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं आती। दैट वाज द रीजन दे इश्यूड नोटिस, कह रही ये क्या हो रहा। तो यहाँ वायलेशन मुस्तकिल चल रहा जगह जगह, उसको बड़ा समझना बड़ा जरूरी है। अब ये देखिए, महाराष्ट्र म्यूनिसिपल काउंसिल्स नगर पंचायत एंड इंडस्ट्रियल टाउनशिप एक्ट 1965 एज मॉडिफाइड टिल 2016, उसमें ये लिखा हुआ, एक्ट में लिखा हुआ है, एक्ट में लिखा हुआ है रोटेशन के बारे में, दैट द स्टेट इलेक्शन कमिश्नर शैल एंश्योर दैट द सीट्स आर रिजर्व्ड बाय रोटेशन इन डिफरेंट वार्ड्स इन द म्यूनिसिपल एरिया सो दैट ऑल द वार्ड्स गेट द बेनिफिट ऑफ सच रिजर्वेशन। He is clearly violating the Supreme Court, the Constitution of India and the Delimitation Act. एक्ट में ही एक्ट ही गलत पास हुआ है वहां महाराष्ट्र से, तो क्लियर कॉन्ट्रडिक्शन है। दे ऑल वार्ड्स शुड गेट द बेनिफिट ऑफ रिजर्वेशन। देखिए ऐसा है कि जब लेडीज के लिए, वेमेन के लिए रिजर्वेशन है वहां तो ठीक है, इसलिए कि हर जगह वेमेन के परसेंटेज तकरीबन बराबर है, लेकिन शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के परसेंटेज हर जगह बराबर है ही नहीं। इसी वजह से डिलिमिटेशन एक्ट में लिखा गया कि जहां सबसे ज्यादा परसेंटेज होगी वो रिजर्व किए जाएंगे। अब आप सोचिए, ये तो हो ही नहीं सकता, nobody can imagine that there is a contradiction between the constitution and the limitation act, ये तो हो ही नहीं सकता। तो इसको क्या करना होगा, see, so the constitutionally visualized rotation cannot be imagined to be flowing freely, the rotation must necessarily be within the framework of the delimitation act and the honorable supreme court has been approached for that. So in every section of society and every geographical area, both the male and female genders are available more or less in the same proportion, but the proportional spread of castes and tribes is not the same everywhere. In fact, it is quite disproportionate. That is the reason why section 91C and D of Delimitation Act provide for special treatment
for selection of constituencies for reservation based on caste and tribes. ठीक है, ये मैंने कहा कि मैं थोड़ी सी बात आपको अर्ज कर दूं, है तो काम बात बहुत सी इसके अंदर, लेकिन मैं आपको ज्यादा टाइम नहीं लूंगा. सिमिलरली फॉर purposes ऑफ रोटेशन also, the parameters of reservation based on caste and tribes must be different from those for reservation on based on gender. Gender के लिए तो आप कह सकते हैं कि सब सब जगह इसका benefit मिलना चाहिए, लेकिन शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए आप नहीं कह सकते. So ladies and gentlemen, I will stop here so as not to burden you too much in this maiden interaction on this comparatively uncommon subject. शक्ति भी शांति भी भक्तों के गीत में है, धरती के वासियों की मुक्ति प्रीत में है. Let us all light our candles together and I'm so grateful to you for this space. Thank you very much.